भाई ये जो पानी वेस्ट हो रहा है, ये तुम्हारा अमित ज्वेलर्स है ना, उसके सामने पापा भाई की जो दुकान है ना, वहाँ पे देखो पानी कितना वेस्ट हो रहा है भाई। अस्सलाम वालेकुम। हाफिज़ भाई ये वही जगह है, देखो कल भी मैंने वीडियो भेजा था, आज फिर तुमको वीडियो भेज रहा हूँ। ये बनाया नहीं भाई अभी तक, पानी कितना वेस्ट हो रहा है देखो। ये अमित ज्वेलर्स के सामने चीता गेम ट्रॉम में मुंबई 88।